काली अंधेरी रात और रात के सन्नाटे में अचानक से लड़की की दर्दनाक चीखें चारों तरफ गूंजने लगी। बचाओ मुझे, हेल्प मी प्लीज, हेल्प मी, बचाओ प्लीज हेल्प मी। उतने में ही जोर से कुछ टूटने की आवाज आए और रोहन का सपना टूटा। उसकी नींद खुली तो घड़ी में देखा रात के 2:30 बजे थे। रोहन ने देखा कि एक फूलदान गिरकर टूट गया और बिल्ली दौड़कर खिड़की से निकल गई। ओह, तो ये बिल्ली का काम है, रोहन मन ही बोला। पानी पीकर फिर से वो सो गया। सुबह मोबाइल की घंटी से उसकी आंख खुली, देखा तो उसके बॉस का फोन था, इसलिए उसने तुरंत रिसीव किया। रोहन, गुड मॉर्निंग सर। मिस्टर शाह, रोहन जल्दी से ऑफिस आओ और मुझे मिलो। रोहन, ओके सर, बस आधे घंटे में पहुंचता हूँ। रोहन फ्रेश होकर नाश्ते के टेबल पर आ गया। वाह, आज तो आलू का पराठा, क्या बात है मोम, रोहन ने खुशी से उछलते हुए कहा। हाँ बेटा, आज तेरा पसंदीदा नाश्ता बनाया है। हफ्ते महीने तू काम से भटकता रहता है, आज पूरे 1 महीने के बाद तू आया है, वीना जी ने कहा। रोहन, मान, मेरा काम ही ऐसा है, क्या करूं। वीना जी, आज तू सिर्फ मेरे साथ रहेगा पूरा दिन, समझा। आज तेरा कोई बहाना नहीं चलेगा। मम्मा, आज मुझे जल्दी ही ऑफिस जाना है, बॉस का फोन था, जल्दी बुलाया है। वीना जी, तेरे पापा भी काम से बाहर गए हैं, अकेले थक जाती हूँ, अब तो एक प्यारी सी बहू ले आ। मोम भाई तो अपनी आंखों वाली की तलाश में है, क्यों भाई, नेहा बोली। वीना जी, ये आंखों वाली कौन है, ये क्या चक्कर है, कोई मुझे भी बताओ। नेहा, क्यों भाई, बता दूं मोम को। रोहन, चुप कर, ऐसा कुछ नहीं है मोम, वक्त आने पर बता दूंगा, अभी बहुत लेट हो रहा हूँ, चलो बाय। इतना कहकर वो ऑफिस के लिए चला गया। वीना जी, ये लड़का भी ना एक पल भी शांति से कहीं टिकता नहीं। नेहा, मोम भाई का काम ही ऐसा है, नंबर 1 न्यूज चैनल का नंबर 1 क्राइम रिपोर्टर जो है। वीना जी, कभी कभी बहुत डर जाती हूँ, बहुत समझाया उसको कि इस लाइन में मत जा, पल पल जान का खतरा रहता है, पर मेरी सुने तो ना। नेहा, कुछ भी कहो मोम, बट आई एम प्राउड ऑफ माई ब्रदर। वीना जी, तुम भाई बहन का कुछ नहीं हो सकता। नेहा, बाय, मैं कॉलेज के लिए निकलती हूँ। कहकर नेहा कॉलेज चली गई और वीना जी अपने कामों में लग गई। ऑफिस में बॉस की केबिन का दरवाजा नॉक करते हुए रोहन बोला, मे आई कम इन सर। मिस्टर शाह, अंदर आओ। रोहन, इनसे मिलो, ये है कमिश्नर वासुदेव प्रसाद। रोहन, इन्हें कौन नहीं जानता सर। हेलो सर, आई एम रोहन श्रीवास्तव। वासुदेव प्रसाद, हेलो रोहन, बहुत सुना था तुम्हारे बारे में, मिलकर खुशी हुई। रोहन, क्या बात है सर, मुझे इतना जल्दी क्यों बुलाया। मिस्टर शाह, कुछ सही नहीं है, आजकल यहाँ चैनल की टीआरपी कम होती जा रही है, बाकी चैनल वाले आगे निकलते जा रहे हैं, ऐसा ही रहा तो हमारी पोजीशन हिल सकती है। रोहन, अब तक तो सब कुछ सही चल रहा था, तो फिर अचानक टीआरपी कम कैसे हो गई। 1 महीना बाहर क्या गया, टीआरपी कम हो गई, मेरे बिना कुछ नहीं हो सकता यहाँ। रोहन मन में बड़बड़ाया, लगता है कुछ बड़ा सोचना पड़ेगा। मिस्टर शाह, तुम्हें ईशा फर्नांडिस का केस याद है। रोहन, ऑफ कोर्स याद है, ये वही लड़की है जिसकी 3 साल पहले लाइब्रेरी में पंखे से लटकी हुई हालत में लाश मिली थी। दूसरे ही दिन उस केस को आत्महत्या घोषित करके केस को बंद कर दिया गया। वासुदेव प्रसाद, बिल्कुल सही कहा। मिस्टर शाह, इस केस की रिपोर्टिंग तुम्हें करनी है। रोहन, इस केस से हमें क्या फायदा, इससे तो बहुत से केस है, तो फिर ये केस ही क्यों। वासुदेव प्रसाद, लगता है तुम्हें और कुछ पता नहीं। रोहन, मतलब। वासुदेव प्रसाद, उस लड़की की मौत के बाद उस लाइब्रेरी में जो भी गया उसकी मौत हो चुकी है। कई रिपोर्टर वहां गए, लेकिन दूसरे दिन सिर्फ उसकी लाश मिली। डर कर वहां की सरकार ने उसे भूतिया घोषित करके बंद कर दी गई। वहां शाम के बाद जाने की किसी को भी अनुमति नहीं है, और जो जाता है उसकी सिर्फ लाश मिलती है।
रोहन फिर तो यह मेरे काम का केस है, क्योंकि मैं भूत प्रेत में यकीन नहीं करता। इस दुनिया में सिर्फ दो किस्म के लोग होते हैं, एक अच्छे और एक बुरे। भूत प्रेत जैसा कुछ नहीं होता इस दुनिया में। मैं जरूर इस केस की रिपोर्टिंग करूंगा। मिस्टर शाह, वासुदेव मेरा दोस्त है, इसलिए उसकी परमिशन से तुम इस केस की रिपोर्टिंग तैयार करो। मैं तुम्हें 1 हफ्ते का वक्त देता हूँ। रोहन, ओके सर, मैं आज की फ्लाइट से ही दिल्ली के लिए निकलता हूँ। वासुदेव प्रसाद, इतना आसान नहीं है रोहन, क्या तुम कर पाओगे? तुम्हें अपनी जान की परवाह नहीं है क्या? रोहन, अगर जान की परवाह की होती तो इतना बड़ा क्राइम रिपोर्टर कभी नहीं बन पाता। इतना कहकर रोहन मुस्कुराकर केबिन से बाहर चला गया। वासुदेव प्रसाद कमाल का लड़का है ये। मिस्टर शाह, वो तो है। विशाल और माया रोहन की तरफ देखते हुए बोले, आओ जनाब। कैसे हो दोस्त? आज पूरे 1 महीने के बाद मिले हैं, विशाल ने कहा। माया, कैसा रहा तुम्हारा सफर? रोहन, बहुत अच्छा। मैं गया, क्या तुम लोगों ने तो चैनल की टीआरपी ही कम कर दी। विशाल, यार कोई मसालेदार न्यूज ही नहीं मिली। रोहन, कोई बात नहीं, अब मिलेगी। माया, मतलब? रोहन, मैं दिल्ली जा रहा हूँ, आकर बताऊंगा। विशाल, एक बात पूछूं? रोहन, बोलो ना। विशाल, क्या हुआ? कुछ परेशान लग रहा है। रोहन, यार फिर से वही सपना आया था, परेशान हो गया हूँ इस सपने से। जब भी आंखें बंद करता हूँ वो चीखें मेरे कानों में गूंजने लगती है। कितना दर्द है उस चीखों में, ऐसा लगता है कोई लड़की मुझे मदद के लिए बुला रही है। विशाल, घर में किसी को बताया तुमने? रोहन, नहीं यार, सब खामखा परेशान हो जाएंगे, सिर्फ सपना ही तो है। चलो चलता हूँ, शाम की मेरी फ्लाइट है दिल्ली की, वापस आकर मिलता हूँ, बाय। विशाल और माया, बाय, ख्याल रखना अपना। रोहन ऑफिस से निकलकर सीधा अपने घर गया। अपना बैग पैक करके सीधा एयरपोर्ट के लिए रवाना हो गया। घर में उसने बताया कि वो ऑफिस के काम से जा रहा है, 1 हफ्ते में आ जाएगा। अब देखना ये है कि दिल्ली जाकर रोहन की जिंदगी क्या मोड़ लेती है। रात होने को थी, इसलिए आज रोहन ने किसी होटल में रुकने का फैसला किया। होटल पहुंचकर फ्रेश होकर सो गया। रात के करीब 2:30 बजे थे। रोहन की आंख खुली, उठकर देखा तो कमरे की दीवारों में खून से बड़े बड़े अक्षर में लिखा था, हेल्प मी। और धीरे धीरे आवाजें आना शुरू हो गया, हेल्प, बचाओ, मुझे बचाओ प्लीज। वो चीखें धीरे धीरे तेज हो रही थी। रोहन ने अपने कान बंद कर लिए और जोर से चिल्लाया, आखिर कौन हो तुम? क्यों परेशान कर रही हो? कौन हो? तेज आवाजों की वजह से आईना धड़ाक देकर जमीन पर गिरा। रोहन चिल्ला उठा, देखा तो वो अपने बेड पर था। कमरा भी बिल्कुल ठीक था। वो समझ गया कि उसने फिर वही सपना देखा। पिछले 3 सालों से ये एक ही सपना बार बार क्यों आ रहा है? क्या ये सिर्फ एक सपना ही है या कुछ और? किस लड़की की आवाज है ये जो मदद के लिए पुकार रही है? क्या सच में कुछ है या सिर्फ एक सपना? रोहन के दिमाग को इन सारे प्रश्नों ने घेर लिया। उसने ना सोने का फैसला किया। बैठे बैठे कब आंख लग गई उसे पता ही नहीं चला। सुबह 8 बजे उसकी आंख खुली। रोहन फ्रेश होकर अपनी मंजिल की ओर निकल पड़ा। भैया, ये एम्बर्ट लाइब्रेरी यहाँ से कितनी दूर है? रोहन ने एक दुकानदार से पूछा। क्यों भाई, जिंदगी से तंग आ गए हो क्या जो वहाँ मरने के लिए जा रहे हो? दुकानदार बोला। हाँ, कुछ ऐसा ही समझ लो। रोहन मुस्कुराता हुआ बोला, ठीक है भाई, हमको क्या, जाओ यहाँ से थोड़े ही दूर एक वीरान सा कब्रिस्तान है, ठीक उसके सामने ही ये लाइब्रेरी है। ठीक है, शुक्रिया। रोहन ने ऑटो लिया। कुछ देर चलाने के बाद ऑटो वाले ने कहा, बस इनसे आगे में नहीं ले जा सकता, आपको अब यहीं से पैदल ही जाना पड़ेगा, मुझे मरने का शौक नहीं है। कितना हुआ? रोहन बोला। 100 रुपए। क्या यहाँ तक के 100 रुपए? रोहन गुस्से से बोला। वो तो शुक्र मनाओ कि मैं यहाँ तक छोड़ने आया, वरना कोई भी नहीं आएगा यहाँ। ठीक है, ठीक है।
ये लो पैसे। 10-15 मिनट चलने के बाद एक वीरान से कब्रिस्तान तक रोहन पहुंचा। वाओ ब्यूटीफुल प्लेस। रोहन ने अपना कैमरा निकाला और इस जगह को शूट करता गया। कुछ कदम चलते ही उसकी नजर एक पुराने घर में पड़ी जो पूरी तरह खंडहर हो चुका था। पेड़ों की शाखाओं ने आधे मकान को ढक लिया था। चारों तरफ कबूतरों की आवाज सुनाई दे रही थी। ऊपर एक टूटा हुआ बोर्ड था, उसमें लिखा था एम्बट लाइब्रेरी। रोहन सारी जगह को बड़े ही चाव से देख रहा था और अपने कैमरे से शूट कर रहा था। इतनी अच्छी जगह है ये, रोहन ने कहा। अच्छी है लेकिन सिर्फ दिन में रात में देख लिया तो इनसे डरावनी जगह दुनिया में कहीं नहीं मिलेगी, एक आधे उम्र का आदमी बोला। जी आप कौन? मुझे तो लगा कि यहाँ मेरे अलावा कोई भी नहीं होगा। जी मेरा नाम रामू है, यहाँ की साफ सफाई का काम मेरा है, यहीं पास में ही रहता हूँ। जी मेरा नाम रोहन है, रोहन श्रीवास्तव। तुम जैसा नौजवान इस वीरान जगह में क्या कर रहा है? मैं एक क्राइम रिपोर्टर हूँ और यहाँ इस लाइब्रेरी में हुई ईशा फर्नांडिस की मौत पर रिपोर्ट तैयार करने आया हूँ। रामू चाचा तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? क्या बोल रहे हो? इसका अंदाजा भी है। तुम्हें जितना हो सके उतना जल्दी चले जाओ यहाँ से, वरना लाश तक नहीं मिलेगी तुम्हारी। समझे? मेरी बात मानो वरना पछताओगे। रोहन अरे अरे चाचा शांत हो जाओ, इतना क्यों डर रहे हो? कुछ नहीं होगा मुझे, मेरे पास परमिशन लेटर है। आप चिंता न करें, बस इतना बता दे कि यहाँ आसपास रहने के लिए कोई धर्मशाला जैसा कुछ है, क्योंकि मुझे यही रहना होगा तभी कुछ जान पाऊंगा। रामू चाचा यहाँ दूर दूर तक कोई धर्मशाला नहीं है। जब तुमने ठान ही लिया है तो फिर मैं रोकने वाला कौन? तुम चाहो तो मेरे घर पर रह सकते हो, वैसे भी मैं अकेला ही रहता हूँ। यहाँ से थोड़े दूर एक छोटा सा गांव है, मैं वही रहता हूँ। रोहन ठीक है फिर। जैसे ही रोहन ने गांव में कदम रखा और देखा कि सारा गांव वीरान पड़ा है, मुश्किल से 15-20 घर होंगे, सारे के सारे घरों में ताले लटके हुए थे। चाचा सारे मकान बंद क्यों है? क्योंकि यहाँ सिर्फ 2 लोग ही रहते हैं, एक मैं और दूसरी वो औरत जो सामने मकान है ना उसमें रहती है, रामू चाचा ने सामने इशारा करते हुए कहा। बाकी सब डर के मारे धीरे धीरे करके चले गए। आपको डर नहीं लगता? रोहन ने पूछा। नहीं, पहले लगता था पर अब आदत हो गई है, रामू चाचा ने कहा। ऐसा क्या होता है यहाँ रात को जो सबको घर छोड़ने पर मजबूर कर देता है? सब कुछ अभी जानना है क्या? तुम घर पर आराम करो, मैं अभी आता हूँ, लेकिन हाँ जब तक मैं ना आऊं तब तक घर से बाहर मत निकलना। ठीक है। रोहन ने लैपटॉप निकालने के लिए बैग खोला। जैसे ही लैपटॉप निकाला उसके साथ ही एक फोटोग्राफ गिरी। रोहन ने उठाया जो कि एक बुरखे वाली लड़की की थी जिसकी सिर्फ आंखें ही दिख रही थी। तस्वीर को देखते हुए रोहन बोला, कहा हो तुम? नैना पता नहीं कभी मिलोगी भी या नहीं, कुछ जानता भी तो नहीं हूँ कि कहाँ रहती हो, यहाँ तक कि तुम्हारा नाम भी नहीं, कहाँ ढूंढूं? अगर मेरा प्यार सच्चा है तो तुम एक दिन मुझे जरूर मिलोगी। कैसे तुम्हें पहली बार देखा था? क्या आंखें थी? रोहन 4 साल पहले अतीत में खो जाता है। 4 साल पहले मुझे कविता और गजलों का काफी शौक था, तो मैं कहीं भी कवि सम्मेलन हो तो उसे छोड़ता नहीं था। आज भी मैं कवि सम्मेलन के लिए मुंबई जा रहा था, बस में बैठा और बस के चलने की राह देख रहा था। भैया ये बस कितनी देर में चलेगी? मैंने ड्राइवर से पूछा। बस अभी 2 लड़कियां आनी बाकी है, वो आ जाए बाद में चलाते हैं, ड्राइवर बोला। इस लड़कियों की तो अगर और देर हो गई तो वहां बैठने के लिए जगह भी नहीं मिलेगी। मैं मन में ही बड़बड़ाया, तभी एक लड़की बस में चढ़ी। सॉरी थोड़ी देर हो गई, वो बोली। उसने अपने चेहरे को कपड़े से ढका हुआ था, सिर्फ आंखें ही दिख रही थी। वो मेरे पास आकर बोली, क्या मैं यहाँ बैठ सकती हूँ? वो सारी सीटें भरी हुई है तो। जी कुछ कहा? उस लड़की ने बोला।
नहीं तो आप बैठ जाए यहाँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। वैसे दूसरी लड़की कहाँ है? ड्राइवर बोल रहा था 2 लड़कियाँ हैं। अरे नहीं, वो नहीं आ रही भैया, चलिए चलिए वरना पक्का देर हो जाएगी मुझे, वो ड्राइवर से बोली। थोड़ी देर चुप बैठने के बाद मैं बोला, लगता है कहीं जाने की जल्दी है आपको, आपसे मतलब अपने काम से काम रखिए। वाह, उसकी वो गुस्से वाली आंखें और भी प्यारी लग रही थी। किसी की आंखें इतनी खूबसूरत कैसे हो सकती है जिसमें बार बार डूबने का जी कर रहा है। जी फिर से कुछ कहा क्या आपने? वो बोली। नहीं तो वैसे आपका नाम इतना बोला कि ड्राइवर की आवाज आई, मैडम आपका स्टॉप आ गया, और वो बस से उतरकर चली गई। मुंबई पहुंचकर मैं सीधा कवि सम्मेलन में पहुंचा। वहां विशाल पहले से ही मेरी राह देख रहा था। मुझे देखते ही बोला, अरे भाई कहाँ रह गया था तू, अब चल जल्दी अंदर। हाँ आ रहा हूँ, चल। सम्मेलन खत्म करके हमने यहाँ घूमने का प्लान बनाया। मुझे डूबता सूरज देखना पसंद है, इसलिए जुहू समंदर के किनारे पहुँच गए। रोहन, सनसेट देखने का मजा ही कुछ अलग है। कितना सुकून, कितनी शांति मिलती है मन को। विशाल, पर मुझे तो ऐसा कुछ भी महसूस नहीं होता। रोहन, रहने दे, तू नहीं समझेगा। विशाल, लेकिन हाँ, यहाँ की परियों को देखकर बहुत कुछ महसूस होता है। क्या कहते हो? रोहन, साले तू नहीं सुधरेगा। वैसे आज मैंने एक ऐसी लड़की को देखा कि पूछ मत। विशाल, क्या बात है? लड़की को देखा? वो भी तुमने? क्या बात है? जो आज तक लड़कियों से दूर भागता रहा वो आज लड़की की बात कर रहा है। यकीन नहीं होता। रोहन, वो बाकी सब जैसी नहीं है, वो अलग है, सबसे अलग। विशाल, अच्छा कैसी दिखती है वो, ये तो बता, नाम क्या है उसका? रोहन, पता नहीं ना, चेहरा देखा और ना ही नाम पता है। देखी है तो सिर्फ उसकी आंखें। विशाल, ये लो, कुछ अता पता है नहीं, और चले आशिक बनने। वो देख सामने वो बुरखे वाली, जरा उसकी भी आंखें देखकर आज शायद पसंद आ जाए। रोहन, विशाल के बच्चे रुक तू। वो तेजी से भागा और मैं उसके पीछे भागते भागते मैं किसी से टकराया। ओह सॉरी, मैं बोला। अंधे हो क्या? इतनी बड़ी लड़की नहीं दिखी। ये आवाज, ये तो मैंने मुड़ के देखा, ये तो वही लड़की है। वो लड़की तुम तो वही हो ना बस वाले? रोहन, तो आपको मैं याद हूँ। लड़की तुम, लड़कों को ना बस मौका चाहिए। लड़की देखी नहीं कि शुरू हो जाते हो। रोहन, नहीं, वो मैं ऐसा नहीं हूँ, आप गलत समझ रही है। लड़की, कुछ गलत नहीं समझ रही हूँ। रोहन, आपका नाम? ओए तू अधर क्या खड़ी है, चल वरना सामत आ जाएगी हम दोनों की। बोलते हुए उसकी सहेली उसका हाथ पकड़ कर ले गई। रोहन, अरे सुनो, नाम तो बताती जाओ। विशाल, अरे चली गई, नाम भी नहीं बता के गई। बेचारा मेरा दोस्त अब इस दुनिया के मेले में कैसे ढूंढेगा। रोहन, कमीने, छोड़ूंगा नहीं तुझे। अब तक कहाँ था? विशाल, वहाँ दूर खड़े मजे ले रहा था। रोहन, हो गया तो चले, देर हो गई है। विशाल, हाँ तो मैं कहाँ मरा जा रहा हूँ, यहाँ रुकने के लिए। रात को दोनों होटल के कमरे में बेड पर लेटे हुए थे। रोहन, यार विशाल, एक बात पूछूं? विशाल, हाँ बोल ना, क्या बात है? रोहन, उस लड़की का नाम क्या होगा? विशाल, मीना, टीना, सीमा, कुछ तो होगा ही। रोहन, जो भी हो, मैं आज से उसे नैना बुलाऊंगा, खूबसूरत आंखों वाली नैना। विशाल, देख भाई, तू ना इस लड़की को भूल जा, यही अच्छा होगा तेरे लिए यार। ऐसी लड़कियों का ना कोई भरोसा नहीं, मुझे तो ये कोई लुटेरी लगती है। तभी तो जब भी मिलती है चेहरा ढक कर आती है, या फिर उसकी सिर्फ आंखें ही अच्छी होगी, चेहरा बिगड़ा हुआ होगा तभी तो छुपाती है। प्लीज यार मेरी बात मान, भूल जा उससे। रोहन, नहीं यार, मुझे ऐसा नहीं लगता। जरूरी नहीं है कि हम जो सोच रहे हो वही सही हो सकता है उसकी कोई मजबूरी हो। अगली बार मिलेगी तो जरूर पूछूंगा।
विशाल फिर तो भूल ही जा, क्योंकि ये तुम्हारी आखिरी मुलाकात थी, कल हमें वापस जाना है, भूल गया क्या? रोहन यार हम 2-3 दिन और नहीं रुक सकते। विशाल पागल हो गया है क्या? बड़ी मुश्किल से 2 दिन की छुट्टी दी है बॉस ने, अगर 2-3 दिन रुकेंगे तो फिर गई नौकरी हम दोनों की। रोहन प्लीज यार कुछ कर ना, सिर्फ 3 दिन, अगर वो नहीं मिली तो पक्का चौथे दिन चले जाएंगे प्लीज। विशाल ठीक है करता हूँ कुछ, 3 दिन में वो नहीं मिली तो चौथे दिन खींच के ले जाऊंगा। रोहन थैंक्स यार। सुबह 8 बजे हम उठे, तैयार होकर मैं बाजार चला गया, मुझे मेरी बहन नेहा के लिए कुछ सामान खरीदना था। मैं मार्केट पहुंचा, सारा सामान लेकर बस मार्केट से बाहर ही निकल रहा था कि मेरी नजर एक बहुत ही सुंदर ब्रेसलेट पर गई। नेहा को ब्रेसलेट बहुत पसंद है, इसलिए उसके लिए ले लेता हूँ। भैया ये कितने का दिया? जी 200 रुपए, वो दुकानदार बोला। तभी एक लड़की की आवाज सुनाई दी, भैया ये ब्रेसलेट कितने का दिया? जी 200 का, लेकिन वो इस भाई साहब ने ले लिया है, दुकानदार बोला। नहीं कोई बात नहीं, आप रख लीजिए, मैंने उसकी तरफ देखते हुए कहा। नहीं महंगा है, आप ही रखिए, वो मेरी तरफ देखते हुए बोली। लड़की तुम यहाँ भी आ गए, पीछा कर रहे हो मेरा? कौन हो तुम? जाओ यहाँ से वरना मैं पुलिस को बुलाऊंगी। रोहन मैडम मेरी बात सुनिए, आप गलत समझ रही है, डरिए मत आप। उतने में एक चोर उस लड़की का पर्स खींच कर भागा। लड़की अरे मेरा पर्स। दुकानदार अरे चोर पकड़ो उसे। लड़की रहने दो भैया, मुझे कोई मुसीबत खड़ी नहीं करनी, छोड़ो जाने दो उसे। दुकानदार लेकिन मैडम आपका पर्स चुरा कर भागा है, ऐसे कैसे? जाने दे, कैसी लड़की है ये? थोड़ी देर बाद मैं भागते हुए उस दुकानदार के पास आया, भैया वो लड़की कहाँ गई? दुकानदार चली गई, वो तो बड़ी अजीब लड़की थी, पर्स चोरी हो गया फिर भी चोर को जाने देने के लिए बोल रही थी। मैं इधर उधर उसे ढूंढने लगा, वो रही। अरे सुनो, मुझे देखकर वो और तेज भागने लगी। सुनो तुम्हारा पर्स मिल गया, ये सुन। वो रुकी और मैं भागते हुए उसके पास गया, कितनी मेहनत करके उस चोर को पकड़ा। ये लो तुम्हारा पर्स। और हाँ, मैं उस टाइप का लड़का बिल्कुल भी नहीं हूँ जैसा तुम समझ रही हो। लड़की माफ कीजिएगा, मैंने आपको गलत समझा। रोहन कोई बात नहीं, आओ तुम्हें रोड तक छोड़ दूं। लड़की ठीक है चलिए। रोहन एक बात पूछूं? लड़की हाँ पूछो। रोहन तुम हमेशा ये बुर्का क्यों पहनती हो, मुस्लिम हो? लड़की नहीं हूँ तो हिंदू ही, बस कुछ मजबूरी है इसलिए। रोहन क्यों, कोई प्रॉब्लम हो तो तुम बता सकती हो मुझे, वैसे भी मैं एक क्राइम रिपोर्टर हूँ, अगर कुछ बात है तो कहो। लड़की अरे नहीं ऐसा कुछ नहीं है, चलो मेरी मंजिल तो आ गई, अब यहाँ से आप अपने रास्ते और मैं अपने। रोहन बातों में पता ही नहीं चला। लड़की बाय। रोहन ऐसे कैसे बाय? तुम्हें नहीं लगता कि तुम कुछ भूल रही हो? लड़की क्या? रोहन अरे कमाल हो यार, इतनी मेहनत करके उस चोर को पकड़वा कर ये पर्स लौटाया है मैंने, एक छोटा सा थैंक्स तो बनता है। लड़की ओह थैंक्स मेरा पर्स लौटाने के लिए, और सॉरी मेरी वजह से तुम्हें परेशानी हुई उसके लिए। रोहन अरे क्या तुम भी इसमें परेशानी क्या? लड़की तुम्हारा नाम? रोहन श्रीवास्तव। और तुम्हारा? लड़की मेरा नाम। उतने में एक ऑटो वाला आकर रुका और पूछा कहाँ जाना है मैडम? चलो मैं चलती हूँ बाय, इतना कहकर वो ऑटो में चली गई। मैं ऊपर आसमान में देखकर बोला अरे क्या परेशानी है आपको? मुझसे जब भी नाम पूछता हूँ तो कुछ ना कुछ हो ही जाता है जिससे वो बिना नाम बताए चली जाती है। अगर वो लड़की मेरी किस्मत में होगी तो कल भी आप मुझे उनसे जरूर मिलाएंगे। मैं अपने होटल पहुँचा और विशाल को सारी बातें बताई। विशाल क्या बात है, ये चोर और क्रिमिनल्स तो यहाँ भी तेरा पीछा नहीं छोड़ते, चलो इसी बहाने कुछ बात तो हुई। तेरी नाम में क्या रखा है?
रोहन हाँ यार अब सो जा, कल सुबह मंदिर जाना है, जल्दी उठना है, गुड नाइट। विशाल गुड नाइट। सुबह मैं और विशाल मंदिर में दर्शन करके नीचे आए, तू यही इंतजार कर, मैं अभी आया। मैंने विशाल से कहा। मैं वहां से कुछ दूर कबूतरों को दाना खिलाने चला गया, तभी वहां मैंने उस लड़की को देखा जो बड़े प्यार से कबूतरों को दाना दे रही थी। ऐसे मत देखो, मैं कभी कभी यहाँ आती हूँ, बहुत अच्छा लगता है यहाँ, उसने कहा। रोहन लगता है किस्मत हमें बार बार मिला रही है, कुछ तो है, ऐसा नहीं लगता तुम्हें? लड़की नहीं तो मुझे तो ऐसा कुछ नहीं लगता, वैसे हम दोस्त बन सकते हैं। रोहन लेकिन एक शर्त पर। लड़की कौन सी? रोहन पहले तुम्हें अपना नाम बताना होगा, तभी मैं तुमसे दोस्ती करूंगा। लड़की नैना यही नाम रखा है ना तुमने मेरा, तो आज से तुम मुझे इसी नाम से बुलाओगे। नैना ठीक है। रोहन तुमको कैसे पता? लड़की तुम्हारे दोस्त विशाल ने बताया। रोहन उससे कब मिली? लड़की कुछ देर पहले इसी मंदिर में। रोहन साला यहाँ भी इसको चैन नहीं है, आ गया मेरी बैंड बजाने में, मन में ही बड़बड़ाया। वैसे और क्या क्या बताया उसने? लड़की और तो कुछ नहीं बताया। रोहन अच्छा हुआ, क्या हम कल यही मिल सकते हैं? लड़की ठीक है बाय, अब मैं चलती हूँ। रोहन बाय। विशाल के बच्चे क्या जरूरत थी नैना को सब बताने की, साले तू राहु बनकर मेरे सिर पर क्यों मंडरा रहा है? मैंने क्या बिगड़ा है तेरा? मैं विशाल के पास आते हुए बोला। विशाल अब मैंने क्या किया यार? रोहन तूने बताया क्यों नहीं कि तू नैना से मिला? विशाल वो तू पूजा की थाली लेने गया था तब मंदिर के बाहर मिली थी, उसने सामने से बुलाया तो कर ली थोड़ी बातें। कल यही बुलाया है उसने मिलने के लिए, नैना ने कहा। अंकिता यार तू रोहन को सब कुछ क्यों नहीं बता देती? हो सकता है वो तुम्हारी कुछ मदद कर सके। नैना नहीं अंकिता, मैं रोहन को कुछ नहीं बता सकती, ये जानते हुए भी कि मैं कौन हूँ, मेरी सच्चाई क्या है, तो फिर क्यों धकेलूं उस भले इंसान को अपने नरक में? क्या तुम नहीं जानती कि अगर उसे पता चल गया तो वो क्या हाल करेगा? रोहन का सोचकर भी मेरी रूह कांप उठती है। अंकिता तो क्या उस इंसान से बचने का कोई रास्ता नहीं? तुम कब तक इस तरह भागती छुपती फिरोगी? नैना पहली बार किसी इंसान ने मुझे देखे बिना मुझसे प्यार किया, मेरे चेहरे से नहीं पर मेरे दिल से प्यार किया। सोच वो इंसान की नजर में प्यार की क्या कीमत होगी। हाँ ये सच है कि इन 2 दिनों में मैं उससे प्यार करने लगी हूँ और ये बात मैं उसको कल जरूर बताऊंगी। इधर रोहन बेड पर लेटे हुए विशाल से बोला, यार विशाल मैं नैना को कल अपने दिल की बात बता दूंगा। विशाल अगर वो तुमसे प्यार नहीं करती होगी तो? अगर उसने तुम्हें जोर का थप्पड़ जड़ दिया तो? नहीं अगर उसने तुम्हें पुलिस के हवाले कर दिया तो? फिर तो तू गया काम से, फिर तू टूटे दिल के टुकड़े लेकर आना मेरे पास, साथ में बैठकर 2 पैग मारेंगे। रोहन साले तेरे मुंह से मेरे लिए कोई अच्छी बातें नहीं निकल सकती क्या? तू ना मेरी प्रेम कहानी शुरू होने से पहले ही खत्म कर देगा? विशाल अरे मजाक कर रहा हूँ, तू ना कल आई लव यू बोल ही दे। हाँ अगर मना किया तो भूल जाना उसको एक अच्छा सपना समझकर। रोहन तू नहीं सुधरेगा, गुड नाइट, चल सो जा अब। विशाल वैसे नींद आएगी तुझे, अगर आ भी गई तो सपने में भाभी आएगी, उससे दिल की बात बोलेगा और उसने थप्पड़ मार दिया तो? नहीं नहीं तू सोना ही मत। रोहन ने तकिया उठाकर जोर से विशाल को मारा, चुपचाप सो जा। विशाल सोता हूँ ना यार, मारता क्यों है? सुबह मैं मंदिर जाने के लिए तैयार हो गया, चलता हूँ विशाल, शाम तक आ जाऊंगा। विशाल ऑल द बेस्ट रोहन। मैं थैंक्स बोलकर निकल गया। मंदिर पहुंचकर सबसे पहले भगवान के दर्शन किए और बोला, हे भगवान आज सब अच्छा ही करना, जय भोलेनाथ। वहां से मैं वहां गया जहां मिलने का तय किया था। आज भी नैना बड़े प्यार से कबूतरों को दाना दे रही थी, मैं भी उसके पास जाकर कबूतरों को दाना खिलाने लगा।
नैना आज पूरा दिन मैं तुम्हारे साथ बिताना चाहती हूँ, अगर तुम्हें कोई परेशानी ना हो तो। रोहन मैं भी यही कहने वाला था, आज मेरा यहाँ आखिरी दिन है, कल मैं वापस जा रहा हूँ, आज पूरा दिन मैं सिर्फ तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ। नैना आज पूरे दिन मैं पूरी जिंदगी जी लेना चाहती हूँ तुम्हारे साथ, क्या पता फिर ये लम्हा जीने को मिले या नहीं। रोहन मैं कुछ समझा नहीं। नैना कुछ नहीं तो आज के दिन की शुरुआत कहाँ से करे। रोहन तुम बताओ कहाँ जाना है। नैना लोनावला चले, बहुत ही सुंदर जगह है, वैसे भी शाम होते होते वापस आ जाएंगे। रोहन ठीक है, लोनावला में दोपहर तक हम घूमे, वो मुझे ऐसी जगह ले गई जहाँ सिर्फ हरियाली ही हरियाली दिख रही थी, वह कितनी शांति है। यहाँ एक बात कहूँ नैना। नैना हाँ कहो। रोहन यहाँ हमारे अलावा कोई भी नहीं है, अब तो अपना चेहरा दिखा दो। नैना मैं जानती हूँ रोहन कि तुम्हारे मन में बहुत से सवाल होंगे कि मैं कौन हूँ, कहाँ की रहने वाली हूँ, अपना चेहरा छुपा के क्यों रखती हूँ, ऐसे कई सवाल होंगे। लेकिन आज तक तुमने मुझसे कुछ नहीं पूछा। कोई किसी की सिर्फ आंखें देखकर उसे प्यार कैसे कर सकता है। इस दुनिया में सिर्फ लड़की के जिस्म से प्यार करने वाले लड़के देखे हैं मैंने, पर तुम पहले इंसान हो जो मुझे बिना देखे मुझसे इतनी मोहब्बत करता है। हालांकि तुमने कभी बताया नहीं, पर तुम्हारी आंखें पढ़ सकती हूँ। क्यों रोहन, क्यों करते हो मुझ जैसी लड़की से इतना प्यार। रोहन मैं प्यार को भगवान का आशीर्वाद समझता हूँ जो सबको नसीब नहीं होता है। नैना हाँ मुझे प्यार है उस दिल से जो इतना पवित्र और मासूम है, मुझे प्यार है उस आँखों से जो हारे हुए को जीने की उम्मीद देती है, वो आँखें जिसमें सिर्फ सच्चाई दिखती है। ये सुनकर नैना की आंखों से आंसू गिरा, लेकिन रोहन ने उसे अपनी हथेली पर ले लिया। नहीं नैना, मुझसे एक वादा करो कि इन आंखों में कभी आंसू नहीं आने दोगी, क्योंकि ये छलक गई तो रोहन उसमें डूब जाएगा। नैना वादा करो मुझसे। नैना ठीक है वादा, लेकिन तुम्हें भी मुझसे एक वादा करना पड़ेगा कि तुम एक बहुत बड़े क्राइम रिपोर्टर बनोगे और अनाथ, गरीब और बेबस लड़कियों की हमेशा मदद करोगे। एक दिन मैं तुम्हें बहुत बड़ा आदमी बनते देखना चाहती हूँ जिसको सब लोग इज्जत और प्यार दे। रोहन पूरी कोशिश करूंगा तुम्हारी उम्मीद पर खरा उतरने की, ये मेरा वादा है तुमसे। नैना अब चले वरना पहुंचने में देर हो जाएगी। रोहन हाँ चलो। मुंबई पहुंचकर रोहन बोला तुम भी चलो ना मेरे साथ, कल वादा करता हूँ वहाँ तुम्हें कोई भी तकलीफ नहीं होगी। नैना नहीं रोहन, मैं तुम्हारे साथ नहीं आ सकती। ये 3 दिन में मैंने अपनी पूरी जिंदगी जी ली, तुमसे वो इज्जत और प्यार मिला जिसकी उम्मीद मैंने सपने में भी नहीं की थी। थैंक्स रोहन, मुझसे प्यार करने के लिए, मेरी जिंदगी में आने के लिए। नैना ने एक फ्रोस वाला लॉकेट रोहन के गले में पहना दिया। रोहन ये क्या है? नैना जीसस की ब्लेसिंग, वो चच गई थी तो वहां से लेकर आए, इसे कभी मत उतारना। रोहन तो तुम चच भी जाती हो। नैना कभी कभी मुझे चच जाना पसंद है इसलिए। रोहन क्या मैं तुम्हारी एक तस्वीर ले सकता हूँ अपने मोबाइल में? नैना क्यों नहीं, जरूर। रोहन ने नैना की बुरखे वाली तस्वीर ली, इसे हमेशा अपने साथ रखूंगा, जब भी मेरी जरूरत हो बस एक आवाज दे देना, मैं तुरंत आ जाऊंगा। रोहन फिर कब मिलना होगा नैना? नैना अगर हमारा प्यार सच्चा है तो हम दोबारा जरूर मिलेंगे रोहन। रोहन मैं इंतजार करूंगा। ये जुदाई दोनों के लिए आसान नहीं थी। रोहन की आंखों में आंसू थे, मगर नैना बेचारी रोहन को दिए वादे के कारण रो भी नहीं सकती थी। रोहन ने नैना को अपने गले से लगाया और विदा किया। सुबह मैं और विशाल घर जाने के लिए निकल गए। मैंने मुड़ के इस शहर को देखा और वो सारे हसीन पल
जो नैना के साथ बिताए था वो सारे पल मेरी आंखों के आगे आ गए और मेरे मुंह से बस इतने ही शब्द निकले, हे ऊपर वाले ये प्यार क्यों बनाया तूने, एक पल में मिलन की खुशी देकर जिंदगी भर का इंतजार दे दिया। हे ऊपर वाले ये प्यार क्यों बनाया, ओहो ये बारिश कभी भी शुरू हो जाती है। रोहन बाबू कहाँ खोए हुए हो। रामू चाचा की आवाज से रोहन अपने वर्तमान में वापस आया।